हर रोज़ फ़्लाइट्स के थ्रू बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं। आम तौर पे हम लोगों ने ये सुना हुआ है कि फ़्लाइट्स का जो फूड रहता है वो उतना टेस्टी नहीं होता है। तो चलिए आपको एक मज़ेदार फैक्ट बताते हैं। जब हम लोग फ़्लाइट में ट्रैवल करते हैं तो अराउंड 30% ऑफ आवर टेस्ट बड हम लोग लूज़ कर देते हैं। तो इससे फ़्लाइट में जो हम लोग फूड खाते हैं उनका जो टेस्ट होता है फूड का, चाहे वो स्वीट हो या सॉल्टी हो, वो हमारे टेस्ट बड अच्छे से डिटेक्ट नहीं कर पाते, इसलिए हम लोगों को फ़्लाइट में फूड उतना टेस्टी नहीं लगता है। क्या इससे पहले आप ये फैक्ट जानते थे? थैंक्स फॉर वॉचिंग। डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड शेयर दिस वीडियो।